तो दोस्तों अब मैं आपको साउंड टेस्ट दिखाता हूँ कितना इसका साउंड है। कि आप लोगों का बहुत क्वेश्चन था कि साउंड कितना है इसका। साउंड की अगर मैं क्वालिटी का दूँ, साउंड इसका बहुत अच्छा नहीं है। साउंड मुझे बिल्कुल भी इसका अच्छा नहीं लगा, बहुत कम इसका साउंड है। जो कि मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कुछ। रे में उजाला रे में उजाला तू कर दे अंधेरे में उजाला एक दे दे तीन चार बाला और ये मैंने पूरी फुल वॉइस में इसकी ये वॉइस है। हाँ एक दो नहीं दे दे तीन चार फुल वॉइस बाला इसकी है। गोविंदा गोविंदा गोपाला वैसे गोविंदा लैपटॉप बहुत अच्छा है। गोविंदा गोपाला 35,000 में आपको इससे अच्छा लैपटॉप नहीं मिलेगा। तो दोस्तों जो साउंड क्वालिटी की इसमें बात करूँ तो साउंड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक ठाक है। अगर आप स्पीकर का यूज़ कर सकते हैं। बाकी 35,000 में आपको इससे अच्छा लैपटॉप नहीं मिलेगा, क्योंकि 35,000 में आपको राइजन 5 मिल रहा है। अच्छा खासा प्रोसेसर मिल रहा है आपको। बाकी आपको देखो लैपटॉप 40-45,000 से कम के नहीं आते। तो दोस्तों बहुत अच्छी डील है, आप इसे खरीद सकते हैं। बाकी मैंने सारा टेस्ट आपको करके दिखा दिया है। हर चीज़ मैंने आपको दिखा दिया है, तो आप इसमें देख सकते हैं। बाकी आप मेरी और भी वीडियो ट्राई कर सकते हैं। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग और बहुत भी टेस्ट मैंने करके दिखाए हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आगे भी वो इस तरह की वीडियो मैं लेके आता हूँ। दोस्तों चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना, सपोर्ट करना दोस्तों।